का ट्रीटमेंट हुआ है, ट्रीटमेंट के बाद कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी आराम हुआ है। इस बीमारी से मैं लगभग 2 साल से पीड़ित हूँ। अभी तक मुझे सटीक इलाज नहीं मिल पाया, लेकिन आज काफ़ी मुझे आराम हुआ है, काफ़ी आराम मिल रहा है मुझे। और कितनी देर में आराम हो गया आपको? अब महज 1-8 मिनट बाद मुझे आराम मिल गया। मुझे बहुत खुशी हो रही है। और दवा मैंने दी आपको? नहीं, कोई दवा नहीं, नहीं, बिना दवा के आपको आराम? बिना दवा के आराम हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद। और सर मुझे बहुत अच्छा लगा, और बिल्कुल सर मुझे बहुत आराम हुआ सर। धन्यवाद सर।